फ्रेंड आज हमारे पास ये भाई आए हैं और ये अनूप शहर से आएंगे। चैनल देखा था मतलब हमारा भाई, पता लगा कहाँ है भाई अनूप शहर से आया हूँ मैं। और वीडियो आ देखी थी आपने? आज वीडियो भाई की यूट्यूब पर देखी थी। बाइक मॉडिफिकेशन है भाई की नए शहर में कालेम के पास। बहुत ही अच्छा काम है भाई का, एकदम बेस्ट है। ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें भाई को, लाइक करें। एवन काम है भाई का। अब दिखाते हैं आपको बाद में डेंट करने के बाद। तो फ्रेंड देख सकते हैं डेंट इसमें ये है, 2 डेंट है इसमें। तो आइए करते हैं इसमें काम स्टार्ट। हाँ एकदम अच्छी तरीके से एकदम भाई की 2-3 डेंट थे यहाँ पे, दोनों के दोनों रिमूव हो गए। इसको ड्राई डेंट हो चुकी है भाई की। देखो भाई ये तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, फॉलो करें, वीडियो को ज़्यादा शेयर करें।